नमस्कार दोस्तों, vinitexoticbirdsatnagpur में आपका स्वागत है। जैसे कि आज का अपना सब्जेक्ट है, जो बर्ड अपने होते हैं जैसे काकाटेल है, बजीज है, लव बर्ड है, तो बीमार हो जाते हैं तो क्या उन्हें अलग करना चाहिए, अलग केज में रखना चाहिए, मतलब मेडिकल केज में रखना चाहिए और ट्रीटमेंट उनको कॉलोनी में करनी चाहिए। जो केज में बर्ड रखे वही कॉलोनी में ट्रीटमेंट करना चाहिए कि अलग केज में करना चाहिए। अगर अलग केज में करना है तो क्या फ़ायदा है और कॉलोनी में ट्रीटमेंट करते हैं तो क्या होता है, तो इसके बारे में डिटेल से जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं रहता कि बर्ड जब बीमार हो जाता है तो उसको अलग करना है या नहीं है। तो हमें भी कमेंट्स आया था, इसलिए हमें ये सब्जेक्ट बड़ा सोचा कि चलो एक वीडियो बना के आपके साथ शेयर किया जाए। हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबा के नोटिफिकेशन का बटन दबा दीजिए ताकि बर्ड से रिलेटेड ऐसी नई नई वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलो चालू करते हैं आज की वीडियो को। तो जैसे बहुत सारे बर्ड के अंदर बीमारी आती है, जैसे आई इन्फेक्शन आता है लव बर्ड बजीज में और काकाटेल में वगैरह आई इन्फेक्शन आता है और लूज मोशन वगैरह लगता है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है। तो जैसे पॉक्स की भी एक बीमारी आती है लव बर्ड या काकाटेल के अंदर। तो क्या होता है इसके बारे में आज डिटेल से जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं जैसे लव बर्ड्स या बजीज के अंदर जो आई इन्फेक्शन आता है। तो आई इन्फेक्शन की कंडीशन में क्या होता है कि उनके आँख में इन्फेक्शन होने की वजह से उनकी आँख खुल जाती है। तो आँख खुल जाने के लिए बर्ड एक तो केज को रगड़ता है या जो बैठने की स्टिक रहती है तो उसको रगड़ता है। तो उसमें क्या होता है कि जो अगर बर्ड के वायरल होगा या बैक्टीरियल भी होगा तो बर्ड जो बीमार बर्ड स्टिक को या केज को खुजाएगा तो वो जो वायरस या बैक्टीरिया जो है वो केज को लगेंगे और वही तो बाकी बर्ड अगर रहते हैं कॉमन केज में अगर उसको रख के ट्रीटमेंट करते हैं तो उसमें क्या होगा कि बाकी बर्ड भी बीमार होने के चांसेस रहते थे। इसलिए मेन बात ये है कि बर्ड को आप बाहर निकाल लो और अलग मेडिकल केज में रख के उसका ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। और उसका एक फ़ायदा ये भी होता है कि जैसे कॉलोनी या बड़ा केज है तो उसमें तो बर्ड को अगर ट्रीटमेंट करेंगे तो उसको धूप वगैरह सही ढंग से दिखा नहीं सकते। अगर सेपरेट मेडिकल केज में अगर रखा तो उसको धूप भी दिखा सकते, क्योंकि बीमार कंडीशन में बर्ड के अंदर विटामिन D3 की भी कमी हो जाती है और D3 ये सूरज से अच्छी तरह से मिल जाती। अगर मेडिकल केज में रखा तो उसको नेचुरली धूप में रखेंगे तो विटामिन D3 भी मिलेगा। तो मतलब आपका बर्ड जो है बहुत जल्दी स्वस्थ हो जाएगा। अब जैसी दूसरी बीमारी आती है पॉक्स की, तो पॉक्स में भी वही होता है जहाँ बर्ड को फेदर्स नहीं रहते हैं, मतलब जहाँ आँख है पैर है तो वहाँ उनको हल्के हल्के जख्म हो जाते हैं। तो वो भी अगर कॉमन केज में रखेंगे तो बर्ड उसको भी खुजाने के चक्कर में केज को या स्टिक को खुजाएगा तो उसके जो बैक्टीरियाज वगैरह लगे रहते हैं वो केज में लगेंगे या कॉलोनी में मतलब स्टिक में लगेंगे। तो जो बाकी बर्ड है वो भी बीमार होने के चांसेस है। मतलब जैसे ही अपन पहले इसमें जैसे आई इन्फेक्शन में प्रॉब्लम बाकी बर्ड को हो सकता था वैसे पॉक्स में भी हो जाता है। तो मतलब आपको समझ में आ गया होगा ये दो जो टॉपिक है मेन टॉपिक रहते हैं जो एक बर्ड से दूसरे बर्ड में बीमारियां फैलाते हैं। तो इसको मेडिकल केज में रख के ही ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। वैसे ही एक लूज मोशन का भी प्रॉब्लम आता है। लूज मोशन में भी बर्ड अगर कॉमन केज में रखेंगे तो उससे भी अगर वायरल होगा तो उससे भी बाकी जो बर्ड है वो भी बीमार हो सकते हैं। इसलिए मतलब आपको आज वीडियो बनाने का मकसद यही था कि अगर आपका बर्ड बीमार हो जाता है कोई भी कंडीशन में तो उसको एक छोटे केज में मेडिकल केज में रख लो ताकि उसकी ट्रीटमेंट भी अच्छी तरह से हो जाएंगी। मतलब पकड़ना है, आई इन्फेक्शन है तो मैं दवाई डाल सकते हैं, पॉक्स है तो मेडिसिन लगा सकते हैं और लूज मोशन में भी उसको मतलब अपन अच्छे से दवाई वगैरह दे सकते हैं। तो मतलब अगर सेपरेट केज में रखेंगे तो फ़ायदे ही फ़ायदे, अगर कॉलोनी में रखेंगे तो सही ढंग से ट्रीटमेंट भी नहीं होगा और उसको धूप में भी नहीं रख पाएंगे। तो इसलिए जो आज का सब्जेक्ट था और हमें जो कमेंट्स आता है उसके ऊपर ही हमने सोचा कि चलो एक वीडियो बनाते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं। तो अगर आज का वीडियो थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा के नोटिफिकेशन का बटन दबा दीजिए। हमारे जो पुराने सब्सक्राइबर है उन्होंने तो एक लाइक तो बनता ही है, लाइक तो करना ही चाहिए। लाइक करने से हमें पता चलता है कि जो हमने आज वीडियो बना के आपको जो बताने की कोशिश किया तो आपको कितनी अच्छी लगी या नहीं लगी। या तो आप अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो चलो फिर मिलेंगे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।